अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब। आज हम बनाने लगे हैं लैम्ब का यखनी पुलाव। सबसे पहले 1 चम्मच ज़ीरा शामिल करना है, 1 चम्मच काली मिर्च शामिल करनी है, 1 चम्मच सूखा धनिया शामिल करना है, 1 चम्मच सौंफ शामिल करनी है, 6 अदद लौंग शामिल करने हैं, 1 बड़ी इलायची शामिल करनी है, 5 हरी इलायची शामिल, दालचीनी के 2 पीस शामिल करेंगे। ये जाफर जवित्री का पाउडर है मेरे पास, ये शामिल करना है। मैंने सारे मसाले इसमें डाल दिए हैं। अब स्टार्ट करते हैं। मैंने ½ किलो लैम्ब का गोश्त लिया है। ये जो सारे मसाले हैं ये मैंने इसमें डिब्बी में डाल दिए, ये ऐड कर दीजिए। 1 प्याज है, वो मोटा कट 7 से 8 अदद साबुत लहसुन है, वो शामिल कर देंगे। 1 चम्मच नमक शामिल कर देंगे। 4 से 5 कप पानी शामिल कर देंगे। अब इसको उतना पकाना है गोश्त सॉफ्ट हो जाए। इसको पकने के लिए रख देते हैं। वो सॉफ्ट हो गया था, इसकी यखनी हमने अलहदा कर दी और इसमें से ये पीसीस अलहदा कर दिए। अब पुलाव स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑयल डालेंगे। 1 प्याज कट कर दिया है, वो शामिल कर लेंगे। पाँच से 6 अदद लौंग है, ये शामिल कर देंगे। 1 चम्मच काली मिर्च है साबुत, ये शामिल कर दें। 4 हरी इलायची है, ये शामिल कर देंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अब ये जो बॉयल मटन है ये शामिल कर देंगे लैम्ब का। लहसुन अदरक का पेस्ट है 1 चम्मच, ये शामिल कर देंगे। 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर है, ये शामिल कर देंगे। 1 कप दही है, ये शामिल कर देंगे। अब तब तक पकाना है जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए सब मसाले से। थोड़ा नमक शामिल कर देंगे। गोश्त अच्छे से भून चुका है, अब इसमें यखनी शामिल कर देंगे। ऑयल अलहदा हो चुके हैं। पानी बॉईल हो चुके हैं, अब इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल का पानी ड्राई हो चुका है, अब इसको दम पे रख देंगे। करते हैं। लैम्ब यखनी पुलाव रेडी है।